दोस्तों मास्टर केज के अंदर जा रहा हूँ और बिल्ली भी मेरे साथ साथ है। तो अंदर जाके देखते हैं अंडों की क्या प्रोडक्शन है। तो बिल्ली इनको वैसे कुछ भी नहीं कहती, कबूतरों को कह सकती है। ये देखें, ये सोच रहे थे मैं इनके लिए चावल लेके आऊँगा, बिरयानी लेके आऊँगा। तो अंडा तो यार अभी बिल्कुल भी नहीं है, हो सकता है कि गाड़ वाले उठा के ले गए हों। तो बाकी यार अंदर का माहौल बहुत ज़्यादा गंदा है, इसको सफाई करेंगे बारिशें जब ख़त्म होगी। सुल्तान मेरी तरफ देख रहा है, अंदर मैं इनके लिए कुछ लेके आया हूँ। हालांकि मैं उसको चावल डाले हैं, इनके लिए फीड डाली थी, आप देख लेते हैं। अभी अभी इन्होंने ख़त्म की है, ये देखिए ना, अभी अभी ख़त्म की है। ठीक है, इनको अब शाम को डालेंगे।